खतरा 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 खतरे का 30 डिग्री, जहाँ हम फंसेंगे और आप हंसेंगे। वो लोग किधर है, वो 3 लोग? वो जा ही नहीं रहा था, फिर मैंने भरा हुआ ऐसे करके थूक उसकी पीठ पे फेंका, फिर वो जाकर गया, समझे? नहीं होगा, मैंने एक्चुअली ऑलरेडी हर्ष, व्हाट्सएप देख, तू हर आई गई लड़की पे ना इतनी लाइनें मारता कि मैं ना कुछ ऐसी हरकत कर दूंगी ना कि तू मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। नहीं यकीन होता तेरे को? मैं चूम लूंगी। आया बड़ा। मोना ने तेरे से बचने के लिए ही ये जाली पहनी है। क्यों? कि गंदे मच्छर उसके पास ना आए। मोना, कैसा लग रहा है? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और ये शो ना बहुत ही अच्छा है और मुझे आप दोनों भी बहुत पसंद है। वाह, क्या ये बात है। क्या बात है। चलिए, ये तो होगी अगले एपिसोड में आने की चापलूसी। सना, आपको कैसा लग रहा है दोबारा शो में आके? वेल मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है, स्पेशली जो आप गेम्स खिलाते हो वो इतना इंटरेस्टिंग होता है कि मैं मिस कर रही थी, तो मैं सोचा इस बार आके थोड़ा अच्छे से खेलूंगी। पिछली चल बार झूठी, मिस नहीं कर रही थी। पिछली बार जो आपने बुलाया था वो पैसे खत्म हो गए थे, इसीलिए मैं आप लोग को मिस कर रही थी कि आप लोग कब बुलाओ। यार देखो, हाँ। अभी हमारे गेस्ट आने वाले। तो चलिए बुलाते हैं उनको, जो दिखने में लगती है क्यूट। भारती दी, आप पता है किसके साथ डांस कर रहे हो, किसके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश कर रहे हो? और नहीं तो क्या? ये क्या, ये मुजरिम है कोई? नहीं नहीं, मुजरिम जैसा लगता जरूर है लेकिन है नहीं। भारती दी, वो 22 साल का है, आप क्या कर रहे हो? 22 साल चल के चल, ऐसा हो बालक। ही नहीं सकता। अपना वो दिखाओ जरा, आधार कार्ड। आधार कार्ड। दिखा दो, ऐसे कैसे मान लूं? हाँ, ये पर्स भी मम्मी वाला रखा हुआ, जीप वाला।
बस करो। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बहुत बात है। कोई बात एक मिनट, दीदी के पैर छू आके फिर दीदी ये ने भी जफिया डालने लग गया, घूमने लग गया। अबे सुना नहीं, 22 साल का, इसको गोद लेना पड़ेगा। हर्ष, जब तेरी मेरी पहली किस हुई थी तब इसने पोलियो ड्रॉप पिया था। अरे यार, क्यों बुलाते हो बच्चे? हाय भारती दी, मैं मानव। हाय हर्ष भैया, मैं मानव। हाय मोना, मैं मानव। हाय सना। लोग जब दूर चले जाते हैं तब कदर होती है, तो मैं भी भारती तुम्हारी कदर करना चाहता हूँ। और मैं चाहता हूँ मुझे मैं नहीं तुम्हारी कहीं जाने वाली। तुम 2-3 बार जाके आ जाओगे, मैं इधर ही हूँ। मुझे कदर करनी है। हाँ? मुझे कदर करनी है तुम्हारी, प्लीज। आई वॉन्ट टू कदर यू। वैसे एक बात है कि इतनी छोटी सी उम्र में गाना भी कर दिया लड़की ने। और देख लो, जब इनकी इतनी उम्र थी तब ये फाइल लेके स्ट्रगल कर रही थी। सर मेरे फोटो देख लो, प्लीज मेरे फोटो देख लो। नहीं यार, please। अरे नहीं नहीं, इनको तो हम सालों से देख रहे हैं। कहाँ पर? अरे हमने सारी फिल्में देखी है। तेरे को पता ना उनका बॉयफ्रेंड कौन है? हमारे लिए कुछ नहीं छोड़ा। वो डांस में मारेगा मुझे। आया चलो बड़ा। यार, इनकी बात हो गई, इनके बॉयफ्रेंड के बारे में पोल खुल गई टीवी पर। जब इतनी बातें हो चुकी है तो फटाफट गेम पर आते हैं, क्यों मोना? हाँ हाँ हाँ, गेम शुरू करते हैं। अदिति, क्या हुआ तुम्हारा? आज तो मुंह की लाल हो गया गेम का नाम सुनते ही। हैं? नहीं नहीं, मैं हम खेलूंगी। चाहते हैं तुम ऐसे जाओ। तो चलिए, गेम खेलने के लिए बोलना पड़ेगा 3 बार, खतरा खतरा खतरा। जब मैं शादी करके तेरे घर आई थी, एक रस्म नहीं हुई थी? कौन सी? वो रस्म हुई थी। इसको बोला कि ऐसा लात मारो, इसने इतने फुटबॉलर की तरह लात में मम्मी को सर पे लगा खड़ा। तो दोस्तों, सना के दांत में कल का चिकन अटका है, इस गेम में मटका है। ये राय हमें भेजी है खुशी ने उत्तर प्रदेश से। लेकिन चलिए मैं बता दूं गेम क्या है। गेम में होंगी 2 टीमें। एक टीम में होंगे मानव और अदिति, दूसरी टीम में होंगी मोना और सना। अब मैं बता दूं करना क्या है। अच्छा, तुरंत ही करवा चौथ बना लिया। चलिए मैं बता दूं करना क्या। ये रैंक देख रहे हैं, एक पार्टनर होगा इस रैंक के अंदर और दूसरा पार्टनर इस रैंक पे मटके लगाएगा। हाँ, आओ कितना आसान है ना। लेकिन दूसरी टीम वाले यानी ऑपोजिट टीम वाले, एक बंदा यहाँ पे खड़ा होगा इस प्लेटफॉर्म पे, आंखों पे पट्टी बांध के, और दूसरा पार्टनर उसको गाइड करेगा। वो मारेगा आपके मटकों पे बॉल। आपको बस अपने मटके बचाने और सारे मटके इस रैंक पे रखने हैं। लास्ट में जितने मटके इस रैंक पे रहेंगे उतने पॉइंट आपको मिलेंगे। क्या बात है। ठीक है, ठीक है। तो चलिए पहले जाएंगे मानव और अदिति। मानव, रैंक के अंदर कौन जाएगा और मटके कौन रखेगा रैंक में? मैं मटके रखूंगी तो मैं रैक में और ये जाऊंगा रैक में because- जाएगा। ओके, मेरे दाढ़ी वाले बेटे आजा। मेरी एनाबेल तैयार है? चलिए आइए, पट्टी दीजिए।
was very tough. तो चलिए बता देते हैं, मानव और गोरी ने यानी कि अदिति ने सारे मटके लगाए हैं 2 मिनट में। और अब पारी है दोनों मेरी झल्लियों दोस्तों की। आप में से पहले बताइए रैंक के अंदर कौन जाएगा? मोना और तुम? चलिए रीसेट कीजिए। रेडी? यस। 3, 2, 1, गो। हो गया। मेरा अदिति से एक मासूम सा सवाल है। अदिति, हम तुम्हारा इलाज करवाएंगे क्योंकि कैसा बोली है, उसके आंख में बट्टी है, उसको कैच देती है ये। उसने कैच दिया, ये कहता अरे कैसे पकड़ लूं। चलिए मैं बता दूं रिजल्ट क्या है। झल्लो नंबर 1 और झल्लो नंबर 2 ने किया है 1 मिनट 55 सेकंड में। पर तुमने बहुत सारा गिराया, हमने नहीं गिराया था। अभी पनिशमेंट है वो ऊपर से फेंकने वाली। लो, मतलब कि हारे हैं मानव और अदिति। अब लोग पनिशमेंट का सेटअप लेकर आओ और ये वाला हटाओ। अरे मैं इसी की तरह तो थी जब मैं बच्ची थी, लालची बच्ची। जिंदगी में भी फंसी हुई, ट्रैफिक में भी फंसी हुई। घर से निकलती थी, सोचो कौन मिलता था? ट्रैफिक। खराब हो गई, वहां से मैं टाउन भी जाती थी, सोचो मुझे कौन मिलता था? अरे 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 अरे
अदिति देखो, बच्चों को कहानी तो फिर भी ठीक लगी, लेकिन तुम्हारी एक्टिंग नहीं लगी ठीक, इसीलिए मारा। चलिए दादी मम्मा की कहानी सुन ली, अब बारी है दादू पापा की। उसके लिए रीसेट कीजिए। चलिए दादाजी किताबों की कहानियों में कुछ नहीं रखा, कुछ आप बीती सुनाइए। हाँ दादाजी। आप बीती सुनाता हूँ मैं आपको। बच्चे, इससे आपको क्या शिक्षा मिलती है? कि पढ़ाई में ध्यान दो, गाने वालों में कुछ। यहाँ पर जो तंग करने वाले बच्चों में से एक बड़ी प्यारी बच्ची थी। सारे बच्चे प्यारे थे, लेकिन एक बच्ची की एक बहुत अच्छा सा एक ख्वाहिश थी, क्योंकि उसका बर्थडे था। माँ बाप ने पूछा क्या करना है, तो उसकी रिक्वेस्ट ये थी कि उसे खतरा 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 लाइव देखना है। और वो बच्ची यहाँ इस पनिशमेंट में थी। आजा बेटा, आ जाओ आ जाओ। ये बच्ची 2 दिन से, इससे पहले भी आई थी, तो थोड़ी सी सहमी थी। अभी हमारी दोस्त बन चुकी है, अभी हम लोग फ्रेंड्स हैं, है कि नहीं? अरे इतनी सीरियस। नहीं जानते बच्चे। क्योंकि तुमने मना भी नहीं किया। अच्छा, खतरा खतरा बहुत अच्छा लगता है, पूरा दिन देखते रहते हो। मम्मा रोकते हैं? कहाँ है मम्मा? एक केक लाओ, मम्मा के भी मारे। ये बेटियां सच में बड़ी प्यारी होती है यार। हमको भी एक बेटी चाहिए। भारती दीदी। और उसके बाद कौन अच्छा लगता है? भारती दीदी, है ना? मना नहीं करती, बट मैं ये कहती हूँ कि कम देखा करो। बट अपार्ट फ्रॉम ऑल दी अदर सीरियल्स व्हिच आर कमिंग, मुझे लगता है कि इट इज ओके इफ शी इज वाचिंग खतरा खतरा, कुछ और मत देखे। खतरा खतरा फिर देख ले। बट आई हैव टू से दिस, शी वाज आस्किंग मी दैट डे, मम्मा सुहाग रात क्या होती है? अच्छा, आपके पापा आए? पापा कहाँ है पापा? अरे वाह, पापा तो हमारा बच्चा लग रहा है। आप भी इसके साथ खतरा खतरा देखते हो? बिल्कुल देखता हूँ। एक ही सीरियल में देख पाता हूँ, क्योंकि जब घर पहुंचते हैं बिजी होते हैं ना, तो एक ही सीरियल चल रहा होता है खतरा खतरा, तो बैठ के खतरा खतरा और आप लोगों को ही देखते हैं। तो आप खास नोएडा से आए हैं? हाँ जी, खास नोएडा से आए हैं बिकॉज बर्थडे था। एग्जैक्टली। सो इससे पूछा बर्थडे पे क्या करना है, इसको 2 चीजें करनी थी, खतरा खतरा लाइव आप लोगों से मिलना था, और एक अपने स्कूल के फ्रेंड्स के साथ पूल पार्टी करनी थी, जो अब नेक्स्ट बर्थडे पे करेंगे। सो दिस बर्थडे वी हैव गॉट इट हियर फॉर खतरा खतरा। क्या बात है यार। And Harsh, she sings the song very well. Khatra Khatra, जो आपका song है, she knows the complete song.
और शी सिंग्स इट वेरी वेल। या खतरा है खतरा है। वेलकम टू खतरा खतरा खतरा। खतरे का 3rd डिग्री, जहाँ हम फंसेंगे और आप फंसेंगे। क्या बात है। तो मैं चैनल से कह देती हूँ कि कभी भी अगर मैं अवेलेबल ना हो तो ये बच्ची को भारती बना के आप करवा सकते हो कि अच्छा बोलती है। थैंक यू सो मच बेटा फॉर कमिंग। और आप अगले बर्थडे पे भी आना, है ना? ठीक है। पक्का? और बेटा जब आपकी शादी होगी तो विदाई से पहले भी आना। आई विश आप दोनों की बेटी भी ऐसी ही हो। अरे ऐसी होगी। मैं चाहती हूँ कि आपकी बेटी पापा पे गई है और हमारी बेटी मम्मा पे जाएगी, क्योंकि पापा तो झिंगुर दिखते हैं ना। अदिति, तुम तो काफी छोटी एज से काम कर रही हो, तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हें एक लंबे ब्रेक पे जाना चाहिए, लाइक छुट्टी लेनी चाहिए? ये देखो, इसके अंदर की वैम्प जाग गई, बच्ची को भड़का रही है और शो छुड़वा रही है और खुद यहाँ पे ऑडिशन देगी। मैं करूँ क्या? देखो, मैं जेन्युइनली पूछ रही थी, मुझे डेली सोप करने का कोई शौक नहीं और है। नहीं तो क्या, आप खतरा खतरा करो। पहले तुम मुझ पे लाइन मार रहे थे, अभी तुम सना पे लाइन मार रहे हो। तुम लाइन किस पे मारना चाहते हो? देखो दीदी, मैं अपने शो पे लाइन मार रहा हूँ। मैं कोई ऐसा इंसान नहीं हूँ कि लड़कियों पे लाइन मारे। सही कह रहा, सही कह रहा। ऐसे लोग होते हैं वॉशरूम के लिए 2 रुपए देते हैं और अंदर जाके 70 रुपए का काम करते हैं। मैं ना इसीलिए नहीं आती क्योंकि यहाँ पे यही सब हो रहा होता है। आप लोग एक दूसरे की बेइज्जती करते हो, या आप दोनों लड़ लेते हो, या आप फ्लर्ट करते रहते हो। आप सीधा गेम खिलाओ ना। यार ये कैसी है एनाबेल जैसी लड़की? ये देखो ना, इधर जिंगल बेल, इधर एनाबेल। देखो, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, फटाफट अगला गेम खेलते हैं। उसके लिए उठानी होगी दीवार और 3 बार बोलना पड़ेगा अदिति दिखती जैसे नान खटाई। इस गेम में होनी है आप सबकी जूते से पिटाई। चलिए हम बता देते गेम क्या है। गेम में पूछे जाएंगे आपसे सवाल। आपके हाथ में जो जो इंस्ट्रूमेंट दिया है, अगर आपको उस सवाल का आंसर पता है तो पहले जो बजाएगा उसकी बारी आएगी। जैसे सना ने बजा दिया, अगर सना ने गलत जवाब दिया तो जूता सना को ही पड़ेगा। और लेकिन सना ने अगर सही जवाब दिया तो जूता आप तीनों को बजेगा। यार तो मैं तो 8 बार गिरूंगी। पहला सवाल है, ध्यान से सुनिएगा। जी ओके, इस गाने को ध्यान से सुनिए और अपनी जगह पर खड़े होकर डांस करिए, ठीक है? अब बताइए, ये गाना कितनी लैंग्वेज में गाया गया है? गाया गया है, पर इस लड़की ने बजाया। ये बहुत अक्लमंद लड़की है। आपके ऑप्शन है 8,
कोई भी लकी नंबर बोल दो, जवाब तो पता नहीं होगा, है कि नहीं? हाँ 8 गिरा। मेरे को मत मारना भाई। चलिए देखते हैं इनका आंसर सही है या गलत। कोई गलत। पीछे मुड़ के नहीं देखेगा, आगे देख। गलत। हाँ मानव, आई ट्राई ऑप्शंस। ओके, ऑप्शन है और सही आंसर है पीपल। पीपल पीपल। पीपल। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल बहुत ध्यान से सुनना। अर्थवर्म यानी कि केचुआ। केचुआ, केचुए की कितनी केचुआ आंखें क्या होती होता है? है? अर्थवर्म। हाँ करेक्ट। हाँ अतुम और निश्चय। अर्थवर्म क्या होता है? वो केचुआ होता है। ए 2
आप बताओ, आप बताओ। नहीं, मेरे को कुछ नहीं बताना है। तो फिर जाओ, गिराओ। एक आखिरी सवाल है, म्यूजिकल। आप सबसे ज्यादा बार गिरे हैं। तो दोस्तों, मोना और सना है हमारे इस गेम की विनर। गेम मस्ती तो चलता रहता है, इनको कहाँ पनिशमेंट दें। तब तक के लिए देखते रहिए खतरा खतरा खतरा।